बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू आमनाज़ हब। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुशबाश होंगे, अल्लाह ताला के हिफ्ज़ मान में होंगे। तो आज हम आपके लाए हैं जी बहुत ही मज़ेदार और ज़बरदस्त से चिकन चाउमीन की रेसिपी। एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में हमने बनाया, बहुत ही ज़बरदस्त सा बनता है और इसको खाने के बाद बस आप उंगलियाँ चाटते रह जाते हैं। और चाउमीन खाना वैसे तो सबको बहुत पसंद होता है, लेकिन इसको बनाने में काफ़ी लोग हेजिटेट करते हैं कि शायद ये बहुत लंबा प्रोसेस होता है और शायद इसके लिए बहुत ज़्यादा चीज़ें चाहिए होती है। तो ऐसी कोई बात नहीं है, आपने रेसिपी एंड तक स्टेप बाय स्टेप देखनी है। इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छे से समझ भी आ जाएगी और अच्छे से आपसे बन भी जाएगी। तो चलते हैं जी इस ज़बरदस्त चाउमीन के इंग्रेडिएंट्स की जानिब। चिकन चाउमीन की इस रेसिपी के लिए जी सबसे पहले हमारे पास है स्पेगेटी। 250 ग्राम हमने स्पेगेटी के लिए थे। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो एग नूडल्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 250 ग्राम ही हमारे पास है चिकन, जिसको हमने लंबा जुलियन स्टाइल के अंदर काट लिया है। थोड़ा सा सॉस का इस्तेमाल करेंगे, रेड चिली सॉस है, सोया सॉस है, विनेगर डालेंगे, थोड़ा सा हम शहद का इस्तेमाल करेंगे। सब्जियों की तरफ आ जाए तो हमारे पास है एक पैली भर के बंद गोभी की, जिसको आप देख सकते हैं कि चिकन की तरह ही हमने लंबा और बारीक सा काट लिया। सारी सब्जियों को हमने जुलियन स्टाइल के अंदर ही तकरीबन काटा है। एक इधर हमारे पास शिमला मिर्च थी, इसको भी हमने इस तरीके से काट लिया। और एक हमारे पास बड़ी साइज़ की गाजर थी, इसको भी हमने लंबा और बारीक सा काट दिया है। एक दरमियानी साइज़ का प्याज था हमारे पास, उसको भी हमने इसी तरह काट लिया है। हस्ब ज़रूरत हमने ऑयल का इस्तेमाल करना है। वैसे इसके अंदर 4 से 5 टेबल स्पून ही ऑयल के जाएंगे। थोड़ा सा हम पानी का इस्तेमाल करेंगे। उसी के साथ हम इसके बीच में डालेंगे थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर, जो कि हम चिकन मैरिनेट करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। हस्ब ज़रूरत हम इसमें काली मिर्च का इस्तेमाल करेंगे। हस्ब ज़रूरत हम इसमें नमक डालेंगे। 1 टीस्पून भर के इसके अंदर हमने डालनी है कुटी लाल मिर्च। उसी के साथ हम थोड़ी सी सफ़ेद मिर्च का इस्तेमाल करेंगे और 1 टेबल स्पून हमने इसमें डालना है कुटा हुआ लहसुन। अदरक का इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ हमें कुटा हुआ लहसुन चाहिए। तो ये तमाम अज्जा हमें चाहिए इन चाउमीन के लिए। बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने स्पैगेटी को बॉईल करना है। खुले बर्तन के अंदर खुला पानी हम लेंगे, फ्लेम हमने ऑन कर दी है और अब हमने इसमें शामिल कर देना है नमक। 1 टीस्पून भर के हम इसमें नमक का शामिल करेंगे और अब हमने इसको बॉईल होने देना है। जब तक पानी के अंदर बॉईल आ रहा है तब तक हम ये करते हैं कि अपने चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। चिकन मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले एक बॉल लेंगे और उसमें हमने चिकन को निकाल लेना है। अब हम इसमें शामिल करेंगे कॉर्नफ्लोर। 1 टेबलस्पून भर के हमने कॉर्नफ्लोर का लिया था। इसके साथ अब हमने सोया सॉस शामिल कर देनी है। 2 टेबलस्पून भर के हम इसमें सोया सॉस का डालेंगे। इससे हमारे चिकन के अंदर बहुत ही जूसी सा फ्लेवर आ जाएगा। इसी के साथ हमने इसमें नमक शामिल करना है, ज़्यादा नहीं डालना, बस हमने 1 चुटकी बराबर इसमें नमक का शामिल किया है। काली मिर्च शामिल करेंगे, आप अपने जायके के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन हमने तकरीबन 1 टेबलस्पून लेवल करके डाला था। इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। जब तक हमारे स्पैगेटी बॉयल होगी तब तक के लिए हमने इसको मैरिनेट करके रख देना है। और उसी के साथ अब हम अपने चाउमीन की बहुत ही ज़बरदस्त एक सॉस भी तैयार कर लेते हैं। सॉस बनाने के लिए सबसे पहले कटोरी लेंगे और उसके अंदर हमने 2 टेबलस्पून भर के सॉस शामिल करनी है। 2 टेबलस्पून भर के हम इसमें रेड चिली सॉस के शामिल करेंगे और ये वाली सॉस बहुत मज़े की लगती है। जब हम इसको चाउमीन में डालते हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला फ्लेवर आता है। 2 टेबलस्पून भर के हमने विनेगर का डाला। 1 टेबलस्पून भर के हम इसमें डालेंगे शहद का, जिससे हमारी सॉस का फ्लेवर बिल्कुल बैलेंस रहेगा और बड़े मज़े का लगेगा। तकरीबन 1 टीस्पून लेवल करके हमने इसमें रेड चिली फ्लेक्स शामिल किए थे, कुटी लाल मिर्च। अगर आप चाहें तो इससे कम भी शामिल कर सकते हैं, जितनी मिर्च आपको पसंद हो। हल्की सी बस चम्मच का चौथा हिस्सा हमने सफ़ेद मिर्च शामिल की थी, अगर ना हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। 2 टेबलस्पून भर के हमने इसमें पानी के शामिल किया, बहुत अच्छे से इसको मिक्स किया और ये ज़बरदस्ती हमारी सॉस तैयार है। दूसरी तरफ हमारा पानी बॉइलिंग पे आ चुका है, तो हमने बिस्मिल्लाह पढ़ के इसके अंदर जो स्पैगेटी फैला के डाल देनी है। तो आप ये देख सकते हैं कि स्पैगेटी हमने डाल देनी है और दरमियान से आपने इसको नहीं तोड़ना। कुछ लोग दरमियान से स्पैगेटी को तोड़ देते हैं, जबकि मेरा ख्याल से स्पैगेटीज़ को तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती। चाउमीन हमेशा लंबी स्पैगेटीज़ का अच्छा लगता है। तो आपने परेशान नहीं होना कि हमसे डाला नहीं जाएगा या ये ऊपर से कच्चा रह जाएगा, अंदर से पक जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। ये आप देख सकते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जब ये सॉफ्ट होती जाएंगी, ये खुद ब खुद नीचे आती जाएंगी। इसके अंदर हमने कोई चम्मच नहीं चलाना, खुद से हमने इसको नहीं लाना, ये आहिस्ता आहिस्ता सॉफ्ट होती जाएंगी और ये अंदर आती जाएंगी। तो आप देख सकते हैं कि जब ये इस लेवल पे पहुंच गई तब हमने इसके अंदर चम्मच चलाना है, ताकि ये बहुत अच्छे से पानी के अंदर चली जाए। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब आपके पैकेट के ऊपर जो भी इंस्ट्रक्शंस लिखी हो उस हिसाब से आपने इसको बॉईल करना है। हमारे पैकेट के अकॉर्डिंग इसके अंदर लिखा था कि 5 से 7 मिनट हमने इसको बॉईल करना है, तो 5 से 7 मिनट हम इसको बॉईल करेंगे। तो आपने अपनी ब्रांड का, अपने पैकेट का हिसाब देखना है, सारी ब्रांड्स का अपना अपना हिसाब होता है। तो बस अब हमने 5 से 7 मिनट तक इसको पकने देना है। तो हमारी स्पैगेटीज़ को जो यहाँ पे पकते हुए तकरीबन 6 से 7 मिनट हो चुके हैं, बहुत अच्छे से बॉईल हो चुकी हैं। चूल्हा हमने बंद कर देना है और अब हमने इनको ड्रेन कर लेना है। स्पैगेटीज़ को हमने ड्रेन कर लिया, तो हमने इसके ऊपर ठंडा पानी डाल देना है ताकि स्पैगेटीज़ का कुकिंग प्रोसेस रुक जाए। और इसी के साथ हमने इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल देना है, ज़्यादा नहीं, बस तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब हम इसमें ऑयल डालेंगे ताकि स्पैगेटीज़ आपस में चिपके नहीं। अब बारी आती है जी चिकन और सब्जियों को तैयार करने के लिए। तो उसके लिए कढ़ाई लेंगे, फ्लेम ऑन करेंगे और उसके अंदर हमने ऑयल डालना है। तकरीबन 5 टेबलस्पून भर के हमने ऑयल का डाला है। अब हमने इसके अंदर डाल देना है लहसुन। 1 टेबलस्पून भर के हमने इसके अंदर ताज़ा कुटा हुआ लहसुन शामिल किया। अदरक नहीं डालना, सिर्फ और सिर्फ लहसुन का इस्तेमाल करना है। तो इसका हमने ब्राउन सा कलर नहीं निकालना, बस हल्का सा इसको पकने देना है। लहसुन को हमने ऑयल के अंदर थोड़ा सा फ्राई कर लिया, तो हम इसमें शामिल करेंगे चिकन। मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल दिया, तो इसको हम ज़रा अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हमने तकरीबन 5 से 6 मिनट तक चिकन को बहुत अच्छे से पका लेना है। इसका अच्छा प्यारा खूबसूरत गोल्डन सा कलर आने तक हमने इसको पका लेना है। और इस बात का आपने ख्याल रखना है कि हमारी जो आँच है वो मीडियम टू लो होनी चाहिए, बहुत हाई नहीं करनी। और हमारा जो चिकन है वो बगैर पानी डाले अच्छे से गल गया था, लेकिन अगर आपको लगे कि आपका चिकन नहीं गल रहा तो आप इसके बीच में हल्का सा पानी भी शामिल कर सकते हैं।
5 से 6 मिनट चिकन को पकाने के बाद इसकी कुछ इस तरह की कंडीशन थी, आप देख सकते हैं। तो इस लेवल पर हमने इसमें गाजर शामिल कर देनी है। तो गाजर चूँकि आपको पता है कि थोड़ी सख्त होती है, इससे हमने सबसे पहले डाली है। इसको ज़रा अच्छे से मिक्स करेंगे और 1 से 1.5 मिनट तक हमने इसको चिकन के साथ पका लेना है ताकि थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, ज़रा अच्छे से पक जाए। चिकन को हमने 1 से 1.5 मिनट तक पका लिया। तो हमने इसमें प्याज शामिल कर देना है। मीडियम साइज़ की प्याज हमने छोटी छोटी काट ली थी, आप देख सकते हैं। इसको ज़रा अच्छे से मिक्स करेंगे और तकरीबन 1 से 1.5 मिनट तक हमने इसको भी ज़रा अच्छे से सौते कर लेना है। और एक और बात ये कि सब्जियां डालने के बाद हमने इसकी जो फ्लेम है वो हमने मीडियम टू हाई कर देनी। ये वाला काम हमने थोड़ी सी हाई फ्लेम पे करना है। अच्छा, गाजर और प्याज को हमने थोड़ा सा पका लिया। तो हमने इसमें शामिल कर देनी है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च डाल दी तो इसी के साथ हमने इसके बीच में शामिल कर देनी है बंद गोभी। तो सब्जी आपके पास जो भी अवेलेबल है वो आप डाल सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं। इसको ज़रा अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हमने इसको थोड़ा सा स्टर फ्राई करना है। और एक बात का आपने ख्याल रखना है कि हमने सब्जियों को गलाना नहीं है, हमने सिर्फ सब्जियों को थोड़ा सा सॉफ्ट करना है, लेकिन इनका कलर, इनकी खूबसूरती और इनका क्रंच बरकरार रहना चाहिए। आपने इसको इतना नहीं पका देना है कि बिल्कुल गल जाए, इनकी शक्ल ना नजर आए और इनका टेस्ट भी बिल्कुल गायब हो जाए। ठीक है, गलाना नहीं है, सिर्फ हल्का सा सॉफ्ट करना है, लेकिन इनकी खूबसूरती और इनका क्रंच बरकरार रहना चाहिए। तो बस 1 से 1.5 मिनट तक हमने इसको स्टर फ्राई कर लेना है। 1.5 से 2 मिनट तक जी हमने अपने सब्जियों को स्टर फ्राई कर लिया। तो आप देख सकते हैं कि अभी तक ये कितनी फ्रेश और कितनी अच्छी लग रही है। अब हमने इसमें स्पैगेटीज शामिल कर दें जो कि हमने बॉईल कर ली थी। आप कह लें कि नूडल्स जो हमने बॉईल कर ली थी एकदम खिली खिली सी, बिल्कुल भी नहीं चिपकी। और स्पैगेटीज बॉईल करते हुए इस चीज़ का ख्याल रखना है कि स्पैगेटीज ओवर कुक नहीं होनी चाहिए। ओवर कुक होगी तो ये टूट जाएंगी और अच्छी अपीयरेंस नहीं होगी। स्पैगेटीज के साथ ही हमने जो अपनी बहुत ही ज़बरदस्ती चाउमीन की सॉस तैयार की थी वो हमने इसमें डाल देनी है। इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप एक सिंगल चम्मच से मिक्स कर सकते हैं तो अच्छी बात है, वरना आप किसी और चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 चम्मच से आप बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर सकते हैं। तो हमने इसको ज़रा अच्छे से मिक्स कर लेना है और ज़्यादा देर तक नहीं, बस हमने 1.5 से 2 मिनट तक हमने इसको हाई फ्लेम पे मिक्स करना है। बहुत ज़्यादा ओवर मिक्स करेंगे तो ये स्पैगेटीज टूट जाएंगी। और बिल्कुल एंड पे जाके हमने इसके अंदर ज़्यादा नहीं, बस 2 टेबलस्पून भर के चिली गार्लिक सॉस के शामिल किए थे। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अगर आप चाहते हैं कि आपके चाउमीन के अंदर ज़रा अच्छा वो रेड रेड सा कलर आए तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो ये ज़रूरी नहीं है। इसको ज़रा अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1.5 से 2 मिनट तक हमने हाई फ्लेम पे इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। और मिक्स करते हुए आपने बहुत एहतियात से काम लेना है। ठीक है, ये आराम से और सब्र से करने वाला काम है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह हमारा बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार सा चिकन चाउमीन तैयार हो चुका है। सब्ज़ी हमारी कितनी फ्रेश लग रही है और कितनी मज़ेदार सी कलर ब्रेकिंग भी इसके अंदर हो रही है। तो बस यहाँ पर अपने फ्लेम बंद कर देनी है और अपनी चाउमीन को डिश आउट कर लेना है। सो हेयर इज़ आवर रियली यमी चिकन चाउमीन इन रेस्टोरेंट स्टाइल। बहुत ही मज़ेदार और ज़बरदस्त बनता है। तो पूरी वीडियो आपने देख ली है, इंशाल्लाह आपको कोई मुश्किल नहीं आई होगी और ये बहुत ही ज़बरदस्त और आसानी से बन जाता है और बहुत ही मज़े का होता है और बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला इसके अंदर फ्लेवर आ रहा होता है और आप और सारे घर वाले उंगलियाँ चाटते रह जाते हैं और दिल कर रहा होता है कि और ज़्यादा खाने को मिले। तो ये थी जी आज की बहुत ही ज़बरदस्त चिकन चाउमीन की रेसिपी। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, कमेंट कर दें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें। फ़लस्तीन के लोगों को जो अपनी दुआओं के अंदर खास शामिल रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।